तो मैं मास्टर स्वप्निल बोन्स कायरोप्रैक्टिक बोन एडजस्टमेंट बहुत से अलग अलग तरह के जॉइंट पेन में काफ़ी असरदार हैं। तो आज हमारे पास अपने एक पेशेंट है जिनका नाम है अक्षता और जिनको सातवें सीटिंग है आज उनका। और उनको कुछ तकलीफ़ें थी, उनका क्या फीडबैक है और क्या तकलीफ़ थी उनको, इसके बारे में आज उनसे जानते हैं। हेलो, मैं अक्षता। मुझे 2012 से लोअर बैक पेन, नेक पेन और कंटिन्यूसली हेडेक था। तो अभी मेरा सातवां सीटिंग है आज। मुझे कमर दर्द में काफ़ी फ़र्क है और नेक में बीच बीच में फ़र्क होता है, कभी दर्द होता है कभी नहीं होता है, ऐसा इंटरमीडिएट है। और हेडेक में मुझे काफ़ी राहत है, उसमें भी फ्रीक्वेंसी मेरा अभी हेडेक का कम हुआ है। तो जब उनके MRI रिपोर्ट में ये देखा हमने कि उनका C3, C4 और C5, C6 ये दो डिस्क जो है वो काफ़ी बल्ज है। फिर उनको थिकल सैक की भी तकलीफ़ है सर्वाइकल रीजन में। उसके बाद लंबार में उनको L4, L5 जो है उसमें डिस्क बल्ज है। तो इस तरह से उनको काफ़ी दिनों से ये तकलीफ़ था, लेकिन बोन सेटिंग और कायरोप्रैक्टिक बोन एडजस्टमेंट की वजह से उनको काफ़ी रिलीफ मिला है और आगे के कुछ सेटिंग में उनको और भी अच्छा रिलीफ मिलेगा। बॉडी से फील एकदम बूस्ट। धीरे धीरे सांस लीजिए, बॉडी एकदम ढीली छोड़िए आप। सांस पे ध्यान दीजिए, सांस लीजिए, थोड़ा गर्दन उठाइए, ठीक है, रखिए। धीरे धीरे सांस लीजिए, नेक को एकदम ढीला रखिए, एकदम ढीला रखिए। धीरे धीरे सांस लीजिए, सांस लीजिए, छोड़िए, लीजिए सांस, छोड़िए, लीजिए सांस, छोड़िए।